चला जाता है। पैसा कितना इम्पोर्टेंट है ये तो मैं समझ गया था, पर बिना पैसे के इंसान की कोई अहमियत नहीं, ये अब समझ आने लगा है। साला जिसको देखो पैसा पैसा चिल्ला रहा है, बिना पैसे वाले इंसान को तो कोई भी आके समझा रहा है। रब कहता है किसी को तकलीफ देकर मुझसे अपनी खुशी की दुआ मत करना। रब कहता है किसी को तकलीफ देकर मुझसे अपनी खुशी की दुआ मत करना, लेकिन अगर किसी को एक पल की खुशी देते हो तो अपनी खुशी की फिक्र मत करना। और हमें किसी से कोई शिकायत भी नहीं है। हम खुद मानते हैं कि